सारा भाई ने इना ख्याल करा मैं मुख्तार अहमद चौक रहता हूं पेट्रोल पंप वाला आई डोंट वरी मीट आफ्टर लॉन्ग एट द टाइम any great meal of for today I shall be very thankful to you for this is the favorite country of religion but also itu bahu okay itu bahu सलाम अलैकुम संगा मौसमी चौथा मीठा है मीठा है मुफ्ती साहब जी बहुत नाजुक सूरत हाल है। अस्सलाम वालेकुम संगत क्या हाल है? ठीक है मैं तबीयत से ठीक है संगत। पहले तो जेरे दोस्त सारे नवे चैनल ते विजिट कराने पे पहले तो सारे चैनल को सब्सक्राइब करन जेरे दोस्त माया मलक शहबाज ते तू साडे दे पे YouTube चैनल यासिर सारे चैनल को सब्सक्राइब की दी वते उन्हें कमाल मेहरबानी जेरे नवे सब्सक्राइब कर आधी आध बंदा साडी वीडियो देखते वेंदे पे यार ते को पसंद कर लिया दे मस्त जोक मारा रे यार तू कर गिदा कर सब्सक्राइब कर गिदा कर कुछ नहीं थींदा लाइक भी कर गिदा कर कमेंट भी कीदा कर ए तेरा कमेंट पढ़ते हां ठरदे हाय रास्ते भी काई नहीं असल लंघदे पे तो आपको दिखेंदे पे आगु थी तो मौसम में दिखाओ जा मौसम की में बड़ा प्यारा मौसम है आज ये क्या नाल थाना पुआए यानी थाना पुआए एक पानी जका बारिश का माहौल है के सारे देहात देखो बंदे खतरे तो खेते वजन देखो आ मेरे वा इधर ढाई पोए आ तो शूटिंग दी वीआईपी बनाने आ एक्ट कर चाहे तर धान दी ये तो लंबा साहब दिखाए पे जो किकर भी है ढट्ठा कले अंधारी कले Stop it. आ तो अंधारी कले ढाई पे सिर भी सटी गले अल्लाह खैर करे जी रास्ते दे उते आया खड़े ये संगत वेंदी भी है रास्ते दो एडे को पानी है माहौल यार मैं को मारो सिला मारो दोस्तों क्या दे दे पे माहौल भी माशाल्लाह वीआईपी है जेरे जेरे रास्ते तो आंदे प्यासे पानी है हमाचे दे भी आए हमाचा भी ई टाइम सिना थिया पे माशाल्लाह हर शय में माहौल बड़ा गए वो रे सीन दिखाओ दे गोलहर को मेदा दे ठठे जा दे ओरे ये दे सकना इतना जूम जूम कर जूम आउट क्या शकने क्या दिन मौसम आज सुहाना है वहाँ के आज मौसम शाकिर चाहता है दिला दे यार को मिलना वहाँ क्या करना दिल ना यार जो नाल बैठे कितना सफर करना यार हाय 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 वादन है मैं तेरी यारी मेरे लखां दे यार मरायनी अताउला दा शेर है वहाँ के नामी हरदा इना लोकां तू कट शट पड़ दे शेर बहुत बड़ा है मगर कट शट आंदे वहाँ के शरियाम जनाजे चाइनी नमी हरदा इना लोकां तू शरियाम जनाजे चाइनी मैं इहो को जाने अगु आंदा होगा तो कल मैं पढ़ छोड़ा पहले बुजुर्ग मौसम दे दे पे जाने पानी है अब साइड सिले दो तू आने पे ख्याल करी मतलब शहबाज आराम ना लांगे मतलब खट्टे दिलात बने यार जितो लंग सन असाई तो लंग सन आवा लंगा ओ देखी एक्टिंग सही आ खरबादी आंदी है शंकर ते कोई इंदे की करे सरे बने चावल की ते रुको जरा सबर करो एक्टिंग बहुत है गया तेरा बाबा तू कैमरा मैन चाहिए मेरा ना जो लोग पैर धोते हो भरवाए वे तेरा बाय बाय ए अपना बंदा बल्ला दा सवेरे आज चोरी खा दिया था मैं तेरे ली में लगी गली देखो जी मैं बस मैं कि सूखा ललका सूखे में आज कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं? वो गाला में दिया के पर नच्चो तो कई दीवारा बच्चो हाँ क्या क्या पर नच्चो ते कई दीवारा बच्चो बोल कितना में चुप पर जो लोग वस्तु है लिखाने पक्की याद है अच्छा ठीक है लोग पठान के सिले दी बना लो उनके सिले लेने भाई कितना वो सामने पर उठाया गाब है कि
परदेसी डोला है तो सादा अपना रोला नी भुलेंदा उन्दी मर्जी चिट्टा चोला मंगवाया बारों बंदा नी खड़िया साढ़े बारों। चलो आज तक नवी शख्सियत नाल मिलवाऊं आओ चिट्टा चोला मंगवाया बारों। ए ओ बंदा है थाड़ वक वे को दुबई भेजो इथा बाहर नहीं करेदा। दुबई जवान पहुंच गए हाजी दुबई बंदा पहुंच गए दुबई एना डाडी जवान टूरे पेरे यार में नहीं है के दाड़ में को घर भेजो वो खल्ला ही लाना तो पोवी 1 लाख रुपए दी टिकट उडू 40,000 रुपए मोमबत्तियां लेदा 11.5 ला दे यार ओ शिट मिले माशाल्लाह गप शप तो लग थी या फार वाला को पता था कि नहीं लेना है यूं तो तक चाह पी लेना है चाह पी वन नहीं पिया ये की सलाह तेरे तरह थलो सब पीती आ उठी आओ है संगत चाह पीने संगत किदे आओ बस जज़ाकल्लाह होटल पी लो क्या आओ दुनिया कहीं से पीऊ देनी ओ मैं अकुड़ी बड़ा संगा ते दे पे वे स्कूले ए बाले को पढ़े ने उनन ए कबूतर भी उड़दे कणन ई टाइम ए सारे कैमरामैन आज रिटायर थी गए ए आई सारे कैमरामैन जे खड़े ने खड़न ए अपने फैन दुबई जो आए वजन मलिक शहजाद हमारा बता देने तनखा 6,000 बता दे सुनते गुजारा के रुपया है इतनी ऑफर मेरा उस्ताद 50% दुकान चलो आओ 50% करो तो मैं कैमरामैन बनदा मैं न तो रिटायर और आ भाई चल तू और मैं वे समझ तू और आ भाई चल चलो आ कैमरामैन ई टाइम रुशे वेंदे हन ठीक है चाह पियान वेंदे पे चौक नज़ीर आल दे टाइम में ये उस्ताद दा माहौल है कहना अकमल भाई मेहरबानी चौक ते वेंदे पे चाह पीते वाला दे पे हाजी कन्या पेट्रोल पंप पे रोक के के सही पाओ अस्सलाम वालेकुम ये आपने पेट्रोल पंप वालन भाईयन बदे धरना दे दीते और भाई जानो चाह पानी कोई संग ना करा करे तो भाई जानो पूछ नहीं हुक्म गरम पानी पी दो थाले लाते या गिलास लाते मासा पी मने ना गरम पानी हे तो वाला आज रखा है अच्छा आप रख दे चलो बस तोरे पर हुसैन है चलो No! God, please, no! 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 ओए तू पेंटी हम बोतल दे चाहिए नहीं मिस्त्री हुसैन को ये नहीं चल अच्छा ला के साथ नल पैदल डोल तो चाह पीवनी है तो ताहे के काहे ना स्कूटर पे आया वदी बाबा कोई गल नहीं लाया काना वे आजा हुक्म सारे दोस्त ने सुना बिरा में सुना ठीक ओके सलाम रे ये के दिन अस्सलाम वालेकुम भाईजान ये के ठीक ठाक हो खैरियत है इशारा भैया ने ना ख्याल करा मैं मुख्तियार अहमद चौक में चलता हूं पेट्रोल पंप वाला आई डोंट वरी मीट आफ्टर लॉन्ग एट द टाइम any great meal for today I shall be very no thankful to you for this is the favorite country of religion but also वाह
कितु बाहो कितु बाहो ख्याल रखने ओके टीम यासिर परवाना सब्सक्राइब करने यासिर परवाने को इमेज वेलकम करने खत्म बाय बाय टाटा गुड बाय